औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद। बस आज हमारे पास i10 ग्रैंड आई है कॉलेज के लिए, दिखाएंगे आपको स्टेप बाय स्टेप ग्रैंड कैसे खोलते हैं, दिखाएंगे आपको स्टेप बाय स्टेप। बॉक्स खोल रहे हैं, दिखाएंगे आपको स्टेप बाय स्टेप। अभी खोल रहे हैं हम, इधर दिखा इधर है, गियर बॉक्स उतार रहे हैं हम। गियर बॉक्स उतारा है इसका है, देखेंगे कॉलेज खोल के। अब ये देखो इसका कॉलेज बेरिंग पूरा जाम पड़ा है। कॉलेज बेरिंग ये साफ करेंगे, इसका हैंग भी साफ करेंगे। इसका कलच हैंग भी साफ करेंगे। कलच हैंग छे हमारा पैडल पैडल पूरा डेड पड़ा है। ये देखो इसकी फेसिंग देखो, ये देखो लोहा लोहे को टकराता है। अब ये देखो पूरा रिपट गल गया इसका, ये पूरा चेंज करना पड़ेगा। खुश बाकर आपका दोस्त कहाँ से ही दो क्या कर सही कोता टाइम कोता लगे दो और ये हमने ओरिजिनल होंडाई का है कलच प्लेट लाया है, और ये हो गया प्रेशर प्लेट ओरिजिनल होंडाई है, और ये हो गया बेरिंग खोल के कलच बेरिंग। अब हम ये इंस्टॉल करेंगे कलच बेरिंग। ये देखो
राइट नहीं राइट रोल। अब हमने ये कलच वलच लगाया होंडाई का, प्रेशर भी और कलच भी, और जो होंडाई है कूलर भी लगाया इसमें। अब इंस्टॉल करेंगे हम। हाँ इधर इंता हाँ लाइट है बोलो सुना। हाँ कर रहे हैं, इंस्टॉल कर रहे हैं कलच इसका। Зачем? रोज बना। लाइट है सर बस। ओके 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 अब हमने ये इंस्टॉल किया है। पूरी तरह से हाँ ओके ओके बस। अच्छे जनाब, हाँ सर। कल थोड़ा सा लेट हो गया क्योंकि अंधेरा हो गया पूरा। अब सुबह आ रहे हैं हम, अब बांध रहे हैं। आधा घंटा लगेगा और हम बांध रहे हैं, दिखाएंगे आपको। गियर बॉक्स हमने चढ़ाया, अब बांध रहे हैं। नट बोल्ट सभी टाइट कर रहे हैं हम। खाओ थोड़ा सा बस, दिखाएंगे। Litro na siyah cosas. अब गियर ऑयल इंस्टॉल कर रहे हैं हम। हाँ ये बड़ा उस्ताद है। Transmission oil. हाँ हाँ बस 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 बस, रोको रोको रोको। अब हम इसकी ट्राई मारेंगे, देखेंगे कैसा पिकअप होगा। अब हम इसकी ट्राई मारेंगे, देखेंगे पिकअप कैसा है। अब गाड़ी तो पूरा भाग रही है। अब मज़ा आ रहा है। कलच भी बहुत नरम हो गया है इसका। एकदम एकदम गाड़ी ओके